गुड मॉर्निंग क्लास फिफ्थ, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल आर डूइंग वेरी वेरी वेल. डिड यू लर्न? डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट वाज टॉट टू यू यस्टरडे इन मैथ्स क्लास? दिस इज योर मैथ्स पीरियड. व्हाट डिड वी लर्न यस्टरडे? वी लर्नड अबाउट अ बैकस रीडिंग. वी लर्नड अबाउट द वर्ड फॉर्म. वी लर्नड अबाउट सक्सेसर एंड प्रीडेसर. एंड आई गेव यू वन होमवर्क ऑल्सो to do question 1 and question 2 in exercise 1A. Although I have received homework from 2 students only right now, I have not received it from everyone. You all have to do it and you have to send it to me regularly. Okay, you have to complete question number 1 and question number 2 in exercise 1A, which was about the abacus reading and which was about write in word form. So today we will learn place value and period, which we have already learned before also. Okay, we have already done it, but we will revise it once again so that all your queries, okay, so all your queries and all your questions, you can solve them easily. So today we will start place value and period. To begin with, we'll take one number. We'll start with any number. Say the number is 2, 3, 1, 6, 5, 8, 1, 4 and 3. This is the number. What did I tell you? Whenever we take a number, the first thing that we have to do is put its place value. How do we put place value? We start putting it from this side. Say with me, ones, tens, hundred, thousand, 10,000, lakh, 10 lakh, crores, and 10 crores. Okay, the second step is to put commas. How do we put commas? 1, 2, 3, comma, 1, 2, comma, 1, 2, comma, 1, 2, there is no more number. I told you, you have to put commas after every 2 digits. Only in the first case, you put it after 3 digits, then after 2 digits. Starting se jab shuru karte hai, to 3 digits ke baad comma lagta hai. हमेशा वंस प्लेस से स्टार्ट करेंगे. यहां से स्टार्ट करेंगे तो 3 डिजिट्स के बाद कॉमा लगेगा, उसके बाद हमेशा 2 डिजिट्स के बाद कॉमा लगता है. ठीक है, तो बहुत इजी है. जहां आपका कॉमा लगा वो बन जाता है आपका पीरियड. वेरी इजी. ये आपकी प्लेस वैल्यू आ गई. लाइक द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 इज वंस, फॉर 4 इट इज टेन्स, फॉर 1 इट इज 100, फॉर 8 इट इज 1000, फॉर 5 इट इज 10,000, फॉर 6 इट इज लाख, फॉर 1 इट इज 10 लाख, फॉर 3 इट इज क्रोड्स एंड फॉर 2 इट इज 10 क्रोड्स. ये आपकी आगे प्लेस वैल्यू. और पीरियड बहुत ईजी है. जो मैं आपको कल ग्रुप बता रही थी वो पीरियड होता है. ये हो गया एक पीरियड, कॉमा के अंदर जो पार्टीशन हो गए वो पीरियड्स बन गए. सेकेंड पीरियड, थर्ड पीरियड, फोर्थ पीरियड. वेरी इजी. अब इस पीरियड का नाम क्या है? एचटीओ वाले का वंस. थाउजेंड एंड 10,000 वाले पीरियड का नाम है थाउजेंड्स. लाख एंड 10 लाख वाले पीरियड का नाम है लैक्स. एंड करोड्स एंड 10 करोड्स वाले पीरियड का नाम है करोड्स. सो इजी. अंडरस्टूड? सो दिस इज द प्लेस वैल्यू एंड दीज आर द पीरियड्स, जिसे हम ग्रुप्स कह रहे थे. वेरी इजी. विल डू वन मोर क्वेश्चन. फॉर एग्जाम्पल, the number is 38301625. First step always is to put its place value. Ones, tenth, hundreds, thousand, 10,000, lakh, 10 lakh and crores. So what does the place value of 1 tell me?
What is the place value of 1? The place value of 1 is 1000. What is the place value of 8? The place value of 8 is 10 lakh. What is the place value of 5? The place value of 5 is ones. We also called ones as unit place. You call it unit or you call it ones. What is the place value of 2? The place value of 2 is tens. Now, second step, मैंने आपको क्या बताया है? Commas. Always put commas. How do we put commas? We start counting from ones place. 3, then 2, then 2. 1, 2, 3, comma, 1, 2, comma, 1, 2, comma, 1. There is no more number. So, ये जो comma से partition हो गए, ये बन गए हमारे periods. क्या बन गए ये? Periods. First period को, HTO वाले period को हम क्या कहते हैं? This is the period of ones. 0, 1, this is the period of thousands. This is the period of lakhs. And 3 is the period of crores. For example, अगर आपसे question में पूछा जाता है कि tell me the place value and question है write the place value and period of 8. Suppose this is the question. In this number, you have to find the place value and period of 8. Then I'll say the place value of 8 is, what is the place value of 8? It is 10 lakhs. It is 8, 10 lakhs. Or I can write it as 8. Count how many digits are after their 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then put 6 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Because 10 lakh mein kitne zero hote hai? 6. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Alright, this is the place value of 8, 10 lakh. And what is the period of 8? What is the period of 8? Tell me, ye kaun se group ko belong kar raha hai? Lakhs ko. Kaun se group ko belong kar raha hai? Lakhs ko. So, period of 8 is lakhs. Ek aur example lete hai. Like, you have to tell me the place value and period of 6. So, tell me in this question, what is the place value of 6 here? It is 100. So, the place value is hundreds. 6, hundreds. And how do we write 600? 6, double 0. Or you can count digits after 6. It is 2, then there will be 2 zeros. 6 hundreds is the place value. And what will be its period? कौन से पीरियड को बिलोंग कर रहा है ये? Ones. The period of 6 is ones. Understood? It is very easy. Place value and period. ये place value होती है और comma से जो partition होते हैं वो हमारा period होता है. Period के नाम कैसे होते हैं? Ones, thousand, lakhs, crores. Next topic, कल वाला एक topic revise करेंगे. जो हमने कल भी किया था. Successor. And predecessor. See, मैंने आपको बताया था successor का मतलब होता है plus one और predecessor का मतलब होता है minus one. लेकिन कई बार कैसा question आता है students? Like you have to write the successor of 3, 8, 5, 6, 9. कैसे लिखेंगे इसका successor? Very easy. अब आपको पता है 9 के बाद क्या आता है? 10 आता है. है ना? वैसे तो एक बहुत इजी तरीका मैंने आपको कल बताया था that you can straight away add 1. Add 1. So successor of 3, 8, 5, 6, 9 will add 1 to it. It will become 9 plus 1, 10. 6 plus 1, 7. This will be the answer. But if you want to solve it directly, how will you solve it? See, हमें पता है 9 के बाद क्या आता है? 10 आता है. अब हम एक डिजिट की जगह कभी भी दो डिजिट नहीं लिख सकते. एक डिजिट की जगह हमेशा दो डिजिट, हमें वन डिजिट ही लिखनी है. वन डिजिट के बदले में हमेशा वन डिजिट ही लिखेंगे. तो आप 9 की जगह पूरा 69 देखो. तो 69 के बाद क्या आएगा? 70. तो इट विल बिकम 3, 8, 5, 70. सिमिलरली फाइव से सक्सेसर ऑफ 4, 6, 3, 5, 9. देन 9 के बाद 10 आता है. 10 टू डिजिट है. टू डिजिट लिख नहीं सकते तो पूरा टू डिजिट देखो. 59 के बाद क्या आता है? 60.
तो 46360, दिस इज द सक्सेसर ऑफ 46359 और यू कैन सिंपली एड 1। उसी तरीके से अगर मैं प्रेडेसर की बात करूं, अगर वो बोले प्रेडेसर ऑफ 58530, ऑलराइट, अब जीरो से पहले क्या आता है, जीरो से पहले तो कुछ नहीं आता, तो आप पूरे टू डिजिट्स देखोगे, ठीक है, तो इसमें क्या बन जाएगा प्रेडेसर, या तो आप माइनस करके देख लो -1, अगर आप -1 करोगे तो आपको यहां से बोरो लेना पड़ेगा 10-1 9 2 5 8 5, या तो आप ऐसे कर सकते हो या फिर आप सीधा क्या करोगे वन डिजिट की जगह टू डिजिट देखोगे और 58530 का प्रेडेसर बन जाएगा 58529। सिमिलरली अगर मैं कहूं 3866340 फाइंड इट्स प्रेडेसर, तो जीरो से पहले तो कुछ भी नहीं आता तो हम पूरे टू डिजिट्स लेंगे और 40 से पहले आता है 39। ऑल राइट क्लास, सो वी हैव लर्न्ड प्लेस वैल्यू एंड पीरियड एंड सक्सेसर एंड प्रेडेसर टुडे एंड आई विल गिव यू सम होमवर्क लाइक क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 11 एंड क्वेश्चन नंबर 12 एंड यू ऑल हैव टू डू इट एंड सेंड इट टू मी पॉजिटिवली, यू ऑल हैव टू डू। देखो इसमें वही क्वेश्चन है, सक्सेसर लिखना है 5 के बाद 6, यहाँ पे 9 है तो 9 की जगह हम 69 लेंगे, इट बिकम 70। अब यहाँ पूरा है, इसे आप +1 करके सॉल्व कर सकते हो, अगर इतना बड़ा आता है ना, यू कैन सिंपली एड 1, ओके, एंड यहाँ पे देखो 9 है, फिर 99 से पहले 100 हो गया, अब टू डिजिट की जगह थ्री डिजिट नहीं लिखेंगे तो पूरा देख लो 899 के बाद क्या आता है 900, तो 900 लिख दो। अगर आपको जरा सा भी कंफ्यूजन है कि कैसे आएगा, सिंपली एड 1। सिमिलरली इस क्वेश्चन में भी अगर आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन होगा कि जीरो वाला कैसे सॉल्व करना है, तो सिंपली -1 एंड देन सॉल्व, ओके। प्रेडेसर के लिए यू कैन सब्ट्रैक्ट 1 एंड सक्सेसर के लिए यू विल एड 1। अगर आपसे डायरेक्टली नहीं हो रहा है तो आप क्वेश्चन बनाएंगे, क्वेश्चन बनाइए सीधा, उसमें +1 करिए, वन साइड पे ही प्लस होता है याद रखना, यहां से मत प्लस कर देना, यहां से, और सॉल्व करिए और फिर आंसर निकालिए। सिमिलरली प्रेडेसर को सॉल्व करने के लिए -1 करिए। ऑलराइट, यू विल डू दिस क्वेश्चन, आई विल सेंड इट ऑन योर पोर्टल, ओके।